तो फाइनली गाइस भाई अभी यहाँ पर चाय पी रही है प्रियंका और आज की वीडियो भी अपलोड करेंगे। ऐसे ही हो रहा है, अपने भाई को सपोर्ट करो यार। कमेंट तक नहीं कर रहे हैं आप लोग, हमारे फैमिली मेंबर हो करके भी। तो थोड़ा मोटिवेशनल आदमी डिमोटिवेट हो जाता है भाई, बहुत बार हो चुका हूँ मैं। तो कम से कम यार कमेंट तो कर दो यार प्लीज़, एक लाइक कमेंट कर दो, आदमी को हौसला मिलता है मेरे भाई एक, बाकी कुछ नहीं है यार। ये छूट गया था, ये देखिए ये चेन छूट गया था भाई, तो मैंने भाई इससे खोला है, हो चुका है। और मैंने बाज़ार जाना था भाई, कभी क्या हो जाता है कि मैं अगली बार आया था, मैं इसमें 30 किलो का कट्टा लेकर आया था और फर्स्ट गियर में था, मैं आगे भयंकर ही फिसला में और मेरे पाँव पे भी लगा था उस दिन। तो मैं आ गया हूँ भाई और यहाँ पर कुछ राजमा है उसको कर रहे हैं, और ये छोटा सा बाली भी मेजरमेंट नापसूत हो रहा है। कांटा लग गया भाई यहाँ पर, भयंकर ही दिख रहा है ये। आज बहुत ही बेकार दिन है भाई, और मेरा जो चेन सेट की जो आगे से इंजन पे जो गरारी लगती है वो ठीक नीचे छूट गई है। और अभी मैं यहाँ पर पैदल आ रहा हूँ, गैरेज वाले को फ़ोन कर रखा है। मेन बात यह है कि उस पर गिट्टी वाला जो गोल वाला लगता है, नहीं तो जुड़ जाता था, पर वो गिट्टी वाला लगता भाई उस पर, बहुत ही बेकार हो गया यार। भाई घर पे पहुँच चुका हूँ, तो बहुत ही बेकार है यार, कभी कभी क्या हो जाता है परेशानी, तो बहुत ही बेकार लग रहा है। अभी पसीना भी हो गई है और मैंने जाना था बाजार, चाय नहीं निकल गया है। और अभी मैंने बता तो रखा है, वो बोले थे कि मेरे पास बाइक नहीं है, तो क्या पता अगर हो जाएगा तो वो आ जाएंगे। चलो सही तो हो जाए यार, कल चले जाएंगे बाजार। यहाँ पर अभी कपड़े वो हो रहा, मेजरमेंट नापसूत हो रहा है। तो देखिए भाई सूट थे होंगे एक दो, तो इसको नाप लिया जा रहा है। पसीने से यहाँ बहुत ही बुरी दशा हो चुकी है, और अभी क्या पता है, एक बार जाऊँगा, मैं भी जाऊँगा, मेरे पास भी है, देखूँगा, अगर सही हो गया तो ठीक है। फिर से जा रहा हूँ मैं, तो देखते हैं होता है कि नहीं होता है। तो दिक्कत तो वहाँ पर ही है भाई, अगर ऐसे ही रोड में खड़ा रखेंगे तो क्या होता है भाई, इधर तेल तूल चोरी कर देते हैं, इसीलिए छेड़ देते हैं, कुछ निकाल देते हैं, इंडिकेटर निकाल देते हैं। तो वहाँ पर चलते हैं, एक ला रखा मैंने चाबी छोटी वाली, क्या पता खुल जाए तो हो जाएगा सही, और नहीं तो पता नहीं, मैकेनिक का तो झूठा भरोसा है, पता नहीं कब आते हैं या नहीं आते हैं। तो चलते हैं भाई। पहले मैं अपने बाइक पे पहुंच चुका हूं, और मैंने कुछ इंस्ट्रूमेंट ला रखे थे, एक ये है, और जो ये इसको खोलने का भाई यहाँ पर रहता है। तो ये देखिए ये छूट गया था, ये देखिए ये चेन छूट गया था भाई, तो मैंने भाई इससे खोला है। ये मेरे पास पुराना था और मैंने हथौड़ी से इसको पचकाया और फिर इसको यहाँ से खोला, और नीचे के तो नहीं खुल रहा भाई क्योंकि गोटी चाहिए। और अभी मैंने इसको ज्वाइंट कर दिया है, आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए भाई। तो कुछ इस तरह से, अब इस पे मैं किल ला रखी थी मैंने, वो किल तो पता नहीं किधर गिर गए हैं। तो अभी क्या करेंगे कि इस पे किल लगाएंगे, और हमारा काम अब बन चुका है भाई, थोड़ा ही बचा है, इसको लगाएंगे। तो ऐसा होता है भाई अपना, ये है कि आपको थोड़ा बहुत कभी हो जाता है, दूर सफ़र में अगर चले गए तो भाई मेरा ऐसा सिस्टम रहता है थोड़ा बहुत। तो ये नेट ला रखे थे मैंने, ये देखिए ये पेचकस और ये छोटी पाना, ये था मेरे पास गोटी वाला, ये बड़ा साइज़ का था, और मैंने इसको हथौड़ी से पचका करके कुछ ऐसा जुगाड़ बना करके खुल गया भाई ये। तो चलो मेरा काम तो हो चुका है, और मैंने बाज़ार जाना था भाई, कभी क्या हो जाता है कि मैं अगली बार आया था, मैं इसमें 30 किलो का कट्टा लेकर आया था और फर्स्ट गियर में था, मैं आगे भयंकर ही फिसला में और मेरे पाँव पे भी लगा था उस दिन में। तो क्या हो गया था, एकदम से आवाज़ आई वो गियर वाली ना, तो यहाँ से थोड़ा बहुत इंजन ऑयल भी लीक हुआ था, उसी समय से मुझे डाउट था। तो आज मैं जा रहा था, सुबह निकल गया भाई। तो भाई अगर आप भी अटक जाते हैं तो मेन इसको खोलने का होता है भाई, प्रॉब्लम कुछ नहीं है, हल्की सी है, उसके चक्कर में क्या होता है हमको 1000 रुपये लग जाते हैं। तो अभी मेरा काम हो गया है, नेट भी थे मेरे पास, घर से ले करके आया अभी दोबारा। अब इसको लगाते हैं और बाइक स्टार्ट करते हैं, फिर दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए यहाँ से भी पूरा चेन, ये देखिए छूट गया था क्योंकि आगे का ये नेट निकल गया था यहाँ से,
और ये गरारी इसकी छूट गई थी, तो अब इसको जोड़ेंगे भाई। तो अभी भाई दोपहर के लगभग 12:30 बज रहे हैं, तो मैं आ गया हूँ भाई। और यहाँ पर कुछ राजमा है, इसको कर रहे हैं। और ये छोटा सा बाली भी, तो मैंने उसको सही कर दिया भाई। और वहाँ पर ख़राब हो गया था, उसका क्या हो गया था कि जो नेट होते हैं वो निकल गए थे, तो कभी कभी ऐसे हो जाता भाई। और फिर यहाँ से पेच ले गया था और वो तो फिटी आ गए थे, तो थोड़ा बहुत अभी अटका रखा है। फिर जाऊँगा मैं और आपको बताऊँगा कि मतलब आप भी यार अगर दूर हैं तो कुछ ऐसी सामग्री भाई आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है जैसे पलक पाना हो गया, बहुत सी चीज़ पेचकस हो गया, कई चीज़ें होती है, तो उससे क्या होता है कि प्रॉब्लम हो जाती है भाई। एक छोटी सी चीज़ के लिए लगभग आपको अब यहाँ तक आती है उनको, गैरेज वाले को पूरा ही लगभग 1000-1200 रुपये देने पड़ते उस छोटी सी चीज़ के लिए। तो ऐसी ऐसी बातें हो जाती है भाई कभी कभी। तो आजकल भाई ये छुटकू भी घास खाने लग गया है, थोड़ा थोड़ा खा रहा भाई, ये देखिए। और आजकल ना बहुत ही बड़ा हो रखा है, इस पे एक छोटा सा घुंघरू लगा रखा है भाई शिवम लोगों ने, ये देखिए मजा कर रहा है ये भी। अच्छा ला, आजा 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 आला। और यहाँ पर इसका कांटा लग गया भाई, यहाँ पर भयंकर दिख रहा है ये देखिए, और कांटा लग गया। इसको अभी निकाल लें, पस बन रखा था उसके अंदर। और धूप भी ठीक सामने चली गई है भाई। और जो मेरी बाइक है वो यहाँ पर आ गई है। अब देखिए मैंने तिरपाल से ढका रखा है इसको, तो सीधा वो जहाँ पर वो धार दिख रही है तो वहाँ पर हुई थी भाई ख़राब। अगर वहाँ पर होती ना कई जगह पे, सामने जो रोड दिख रही है वहाँ पर होती तो फिर प्रॉब्लम हो जाता भाई। तो देखिए भाई इसके भयंकर भालू के जैसे नाखून हो रखे हैं। और अभी इसने भयंकर दिखा था, भयंकर भाई, इन्हें भयंकर बड़े बड़े भालू के जैसे नाखून यार। दिखा तो सर, थोड़ा दिखा तो ले। ये देखो भयंकर, थोड़ा सा दिख रही है, ये देखो भयंकर, ये देखिए भयंकर क्या तो भाई। और यहाँ पर मुर्गी आज बहुत ही परेशान, अगर किसी को चाहिए ये ले जाओ भाई। आजकल तो नहीं देता अंडा, पर 2-4 दिन में अंडा देता भाई। ये देखो इसकी भयंकर शिकार करनी थी गाइस यार, नहीं है इसको भयंकर हरामिया भाई, परेशान करके रख देता भाई। और ये भी पीछे से भाग रहा है, ये देखो भयंकर भागता भाई ये पीछे से। और आजकल मूली भी हो रखी बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर, छोटी वाली उधर लगा रही पत्ता गोभी। और संतरे भी भाई, ये देखिए भयंकर हो रखे संतरे भी, ये देखिए बहुत ही बढ़िया हो रखे हैं आजकल और धूप भी चली गई है भाई ठीक सामने। और यहाँ पर ये जल्दी बो रखे थे और ये सब्जी हो गई भाई आजकल पूरी, एक भी नहीं बचे, थोड़ा बहुत बचे अभी छोटे छोटे वाले। तो इसके सर में भी कुम्मा लग रखा आजकल, देखो भयंकर है भाई। तो ये इसी के साथ जा रहा है यार, क्योंकि इसको दूध पिलाती है गाय का, और ये पहचानता वो उसी के साथ घूमता रहता है, मेरे साथ भी आता बहुत कम। ये देखो वहीं पर जाएगा वो, वहीं पर बैठेगा, उसके साथ ही बैठता है भाई। अभी मैंने लगा दिया है तो आ गया हूँ मैं ऊपर भाई। फिर 1-2 बार फजीती हो गई मेरी, और अभी लग चुका है मेरा नेट भी लग चुका है। नहीं तो भाई सीधा सीधा आप लगाओ 200 रुपये के तेल के लेते हो, और लगभग 500-700 रुपये तो मिस्त्री चार्ज लेते, उतना दूर से यहाँ आते तो उतना लग जाता भाई। चलो ये है कि मेरे पास था तो निपट गया। और नीचे का लोग भी अभी चौलाई सतरा रहे हैं भाई, यहाँ पर देखिए मस्त तो करके। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक करें, शेयर करें और अपने भाई को सपोर्ट करें। और अभी यहाँ से हम जा रहे हैं धार में वीडियो अपलोड करने के लिए। और प्रियंका रखिए चाय।